बार बार बुखार आता है, शरीर में दर्द और असहजता है, लगातार खांसी हो रही है, पाचन ठीक नहीं है। ऐसे में आयुर्वेद का असरदार उपाय है सेवा सदन महामृत्युंजय रस टैबलेट। इसमें है मुख्य घटक काली मिर्च, पिप्पली और सुहागा। ये बुखार में राहत देता है, शरीर के दर्द और असहजता को कम करता है, हर तरह की खांसी में लाभकारी है और पाचन संबंधी समस्याओं में सहायक है। सेवन हमेशा डॉक्टर या आयुर्वेद विशेषज्ञ की सलाह से करें। दवा को ठंडी और सूखी जगह पर रखें, धूप से बचाएं, बच्चों की पहुंच से दूर रखें। स्वस्थ रहें और आयुर्वेद अपनाएं।